सैंपल शेड, इसमें ये हैं काऊ बेड्स और इस तरह फैन की सेटिंग है। और ये गैलरी है और साथ ही फीडिंग टेबल है इसका। ये पानी वाली चीज़ें, टैंकी इस साइड पे है और इस साइड पे भी बेड्स हैं। तो 100 एनिमल्स के लिए जो होता है 100 फुट होता है। उसके अलावा आप जिस तरह बढ़ाते जाएं, इसमें काव्स का पोर्शन नहीं है, ये सिर्फ जो है काव्स के लिए, जो मिल्किंग काव्स के लिए जो शेड है उसका डिज़ाइन है।